महीना और हंसी खेल के समय बिताइयो मत करो मलीना। पति चाहे जैसा हो, पति परमेश्वर होता है। पति चाहे अच्छा हो या अच्छा ना हो, गरीब हो या धनवान हो, लेकिन आपका फर्ज बनता है जिससे माता पिता तुम्हारे जीवन की 7 फेरे दे देते हैं, उसी के साथ तुम्हारा जीवन करने का संकल्प हो जाता है। कभी कह रहा है अपनो पति चाहे निर्धन होवे चाहे होवे बलहीना और हंसी खेल के समय बिताइयो मत करो मलीना। हंसी खेल के बहुत सुंदर। तन मन से जो नारी करेगी अपनी पत्नी सेवा, तन मन से जो नारी करेगी अपनी पत्नी सेवा और अंत समय पे स्वर्ग बुझाइए भैया सुंदर मेवा। अंत समय पे और बताया है रविंद्र भैया, इसी पंक्तियों में किसी कवि ने मेरे भाइयों को लिए दिया है। इसलिए बिने जग के लोगों एक मानो सी कहमानी और प्रेम से राखो नारी घर में गोरी हो जयकारी। प्रेम से राखो नारी घर में गोरी हो जयकारी। भाइयों के लिए कहना है, तुम्हारी शादी हो जाने के बाद तुम्हारी पत्नी चाहे जैसी हो, तुम्हारा भी ये फर्ज बनता है कि जीवन में उसे दुख हो, चाहे जैसी हो, सुंदर हो या रूप हो, जैसी भी है तुम्हारे लिए वो पत्नी है। लेकिन आजकल क्या हो रहा है अभी बताऊंगा मैं।